हेलो तो गाइस, कैसे हैं आप सभी लोग। उम्मीद करता हूँ बढ़िया ही होंगे और अच्छे ही होंगे। तो आ चुका हूँ मैं एक और नई वीडियो के साथ वापस, और आज हम जा रहे हैं gorgepool में तबाही बचाने बिल्कुल। और देखना, उतरते ही हमारे एकदम से गन फाइट हो जाती है, पूरी स्क्वाड हमारे बिल्कुल ऊपर ही उतर जाती है बिल्कुल। अब देखते रहना बस ये, और ये फालतू के मैसेज आने लगते हैं। मैं रिकॉर्डिंग चेक कर लेता हूँ कि हो रही है या नहीं। हम नीचे जा रहे हैं, हम कंटेनर्स पे उतरते हैं। वेयर हाउस में हमसे होता नहीं है कुछ अच्छा कुछ। तो फिर हम उतर चुके हैं। उतरते ही देखना बस क्या होगा, पूरी स्क्वाड हमारे ऊपर आ जाएगी। बिल्कुल गन फाइट हो जाएगी। गन फाइट करने आ गए, उनकी गन फाइट निकल जाएगी अच्छे से, पूरी खत्म हो जाएगी स्क्वाड। उस स्क्वाड का एक बंदा यहाँ पे रहता है, बाकी बंदे तो भाग जाते हैं दूर। को उतरते ही मिलती है UMP-45, और मैं सीधा रश कर देता हूँ। उस बंदे को भी UMP-45 मिल चुकी थी, वो मेरे साथ वाले कंटेनर में था। जिसको देखा बताना, ये एकदम नॉक कर दिया मैंने इसको भी गन मिल चुकी थी। तो फिर मेरे टीममेट को भी गन चाहिए थी, तो मैं उसको अपनी गन दे देता हूँ। लूट तो मैं ही लेता हूँ, लेकिन फिर बाद में उसको दे देता हूँ। और यहाँ पे मैं 4x भाई बिल्कुल सही नहीं चलता भाई। यहाँ पर मैं उसको लूट ले जा रहा हूँ। फिर मेरा टीममेट कहता है मेरे को गन चाहिए, तो फिर मैं उसको अपनी गन दे देता हूँ और गोलियाँ भी दे देता हूँ। आधी गोलियाँ इसको दे देता हूँ, आधी अपने पास रख लेता हूँ। और यहाँ पे पता नहीं नंबर 4 क्या करने लग गया था बैठ के। यहाँ पे मोर बंदे देखते हुए मैंने कहा ज़्यादा ही ऊपर नहीं हो, निकलते हैं यहाँ से, लूट लाट करेंगे अभी थोड़ी, फिर हम यहाँ से निकल जाते हैं। और अगर आपको बैकग्राउंड में साउंड आ रही हो तो माफ़ करना, हमारे घर के आसपास कोई पानी से कुछ कर रहा है, पता नहीं। और ये देखो, मैं 4x लगा के मारने की कोशिश करता हूँ भाई, नहीं लगता भाई, एक गोली तक नहीं छूती इसको। भाई 4x रहने दो, मेरे से ना चलेगा। लेकिन फिर मैं कहता हूँ एक बार वो ट्राई करके देख लेंगे, लेकिन मैं कहता हूँ रहने दो। तो मैं 4x हटा देता हूँ तो एक गोली लगती है, फिर मेरा नंबर जो 2 है ना, उस पर रश कर देता है। और मेरा टीममेट नंबर 2 उस पर रश कर देता है। मैं मार्क लगाता हूँ, सीधा जाकर कुछ जाता है, और देख लो क्या होगा, भटाक भटाक दोस्त चलाया, ख़त्म। मैं इसको जल्दी से नॉक करता हूँ। फिनिश करने की बरकरार कोशिश थी मेरी इसको, लेकिन हुआ नहीं। तो फिर मेरे को लगा कि और बंदा आ रहा था, फिर मैं अंदर देख लिया, लेकिन और कोई तो था ही नहीं यहाँ पे। तो फिर हमने इसको जल्दी से फिनिश क्या मतलब इसको मैं अंदर बुलाया था। मेरे को लगा वो मेरा टीममेट है, जो नहीं है, कि नंबर तो नीचे था। तो फिर इसको जल्दी से इसने फिनिश किया। तो फिर हम इसकी लूट लेने गए, तो मेरे को भाई कुछ नहीं मिलता, मतलब फिर मेरे को रिवाइव करने ही लगना पड़ता है, लेकिन नंबर 1 का देता। तो फिर मैंने कहा चलो ठीक है भाई, फिर तुम कर रहे हो तो हम की फालतू कष्ट ले। तो फिर हम जाते हैं यहाँ पे, लूट लाट देखते हैं कि क्या चल रहा है, लूट करते हैं थोड़ी सी। भाई यहाँ पे 2 UMP-45 हो गई थी, गोलियाँ मेरे पे थी, तो मैं नंबर 4 से मार लेता हूँ भाई, गोलियाँ देते मेरे को 45 SCP की। तो फिर जल्दी से रीलोड करके चलते हैं आगे की ओर, देखते हैं और बंदे फिनिश करते हैं। और यहाँ पे बहुत बंदे आते हैं मेरे ख्याल से, तो बहुत 2 स्क्वाड तो आई थी, नहीं कहाँ चलेगा, लेकिन सारे बंदे। तो यहाँ पे लेवल 3 का बैकपैक मिल जाता है, हीलिंग मिल जाती है। ठीक है चलो भाई, UMP-45 भी है। यहाँ पर अच्छी सी गन ढूंढ रहा हो तो मांगते हुए भी फिर किसी के पास होती नहीं है। तो फिर मैं यहाँ पे आता हूँ, लूट लाट करके थोड़ी मिलता नहीं। तो फिर मेरा टीममेट बताता है कि वेयर हाउस में बंदे हैं। पहले तो यहाँ मार्क लगा देता गलती से, तो वो बताता है कि मेरे ख्याल से शायद यहाँ पे है, नॉट श्योर। तो फिर मेरे को वेयर हाउस में पता चला, तो फिर मैं पीछे जाने लगा, फिर एकदम से फायरिंग हुई और हमारा नंबर 2 हो जाता है नॉक। तो फिर तो पक्का ही अब वेयर हाउस में बंदे थे, देखना हम वेयर हाउस वालों के साथ क्या होगा। नंबर 4 पागलों की तरह घुस गया और पिलने वाला, मैंने UMP-45 से उसको बैक स्टेप कर दिया, बचा लिया, क्या बोल रहा हूँ मैंने उसको बचा लिया। और फिर देखना मैं मेरे साथ क्या होता है, मैं उसको फिनिश कर देता हूँ जल्दी से। मेरे को चाहिए था कोई अच्छी सी गन, गोलियाँ ख़त्म हो चुकी थी मेरी पूरी, मतलब ऐसे की तैसे हो जाती है। मैं जल्दी से यहाँ पर होल साइड लगाता हूँ इस पर, 4x पे चलेना इस पर। फिर मैं उसको लूटने जाता हूँ भाई, इतनी कम हेल्थ कर दी भाई, पता नहीं कौन था। फिर मैंने यहाँ से एक उठाता हूँ, मेरे को लगा गोलियाँ होंगी, 5 गोलियाँ थी भाई बस। मतलब 5 गोलियों के बाद 4 ढल यहाँ पे बैठ गया। अब मैं जल्दी से जाता हूँ उसको रिवाइव करता नंबर 4 को। फिर मेरे को थोड़ी सी गोलियाँ दे देता है, ये कैम की थोड़ी सी, बहुत थोड़ी सी, 11 गोलियाँ देता है बस, एक गेम की 11 गोलियाँ दे देता है मेरे को।
मैं जल्दी से इसको भी लोड कर लेता हूँ अपने मैग में, और फिर यहाँ पे मैं हील लगाने लगता हूँ। नंबर 4 कह रहा है ठीक है रश करता है भाई, चलो चलो घुसते हैं, मतलब मारते हैं। तो ना भाई हाँ भाई ना रुक जा, थम जा थोड़ा, हील लगा के चलेंगे। कहता हील ला मेरे पे, तो मैंने कहा मेरे से ले लो भाई। फिर आके हील लेने लगता है वो पीछे। मेरे ख्याल से मम्मी किसी से बात कर रही है, तो फिर इग्नोर मारना। अगर मेरे आके हील ले लेता है वो जल्दी से। उसको पहले तो ये देता हूँ कि पेन किलर मार जल्दी, फिर बच्ची हुई बैंडेज मैं तेरे को दे दूँगा। फिर मैं बच्ची हुई बैंडेज ले लूँ, मेरे 3 बैंडेज बच गई थी। तो मैं कहता हूँ चलो ब्रश करते हैं। मैं ये 45 पे 3x लगा दूँ, मैं सोचता हूँ सही चलेगी और चलती भी है। देखो यहाँ पे एक बोट को एक बंदा मारता है, मैं कहता हूँ वो लूटने आएगा, पक्का लूटने आएगा, और देखो वो लूटने आता भी है। उसको मैं डैमेज दे देता हूँ, 2 गोलियाँ मारता हूँ। मैं नंबर 4 भी मारता हूँ क्या था, तो भाई नंबर 4 घुसने लगता है, मैं नेड फेंकने लगता हूँ। घुस गया था लेकिन मैंने उसको कह दिया नेड है, और मैंने फेंक दिया। भाई देखो वो नॉक, नेड फटा और नेड से वो बंदा गया, और नंबर 4 का बड़ा डैमेज। और देखना उसको कितनी जल्दी बचा लूँगा मैं बस। देखो उसको मरने ही वाला, तो देखो ऊपर देखो नंबर 4 को, तो ये जरा सी भी हेल्थ नहीं है भाई साहब, जरा सी भी। वो अपनी लूट ड्रॉप करने लगता है फिर एनिमी, तो फिर लूट ड्रॉप करने लगता, तो मैंने कहा चलो ठीक है भाई, थैंक यू भाई लूट ड्रॉप कर रहा है, तो जरा उठा लेता तुम्हारा सामान समून। लूट ड्रॉप कर देता है वो, M4 उठाता हूँ फिर मैं यहाँ से। फिर जल्दी से मैं रीलोड करता हूँ और उसको फिनिश कर देता हूँ। ये सारी तो लूट ड्रॉप कर दी थी अपनी, तो भाई मेरे पापा दर बात कर रहे थे अपने से, तो फिर बैकग्राउंड के साउंड जरा माफ करना। तो फिर भाई हम आ जाते हैं कोचिंग की सीधा जोधपुर से, और यहाँ पे गेट खुलने के बाद अगर आपको भी आई होगी तो बताना। तो फिर मैं यहाँ पे रुक जाता हूँ, कहता हूँ कि बंदा है मैं यहाँ पे, ध्यान रखिए नंबर 4। मैं इस घर में चढ़ जाता हूँ कि यहाँ पे बंदे मिलेंगे मेरे को तो मार दूँगा, दिखेगा तो। लेकिन यहाँ पे कोई होता ही नहीं है भाई, मेरे को लगा कोई तो होगा भाई, बंदे गेट खुलने की कैसे आवाज़ आई। तो जानते हो ना PUBG में कोई ग्लिच होता है, एकदम से खुद गेट खुल जाते हैं, तो मेरे ख्याल वही हुआ था, एकदम से खुद गेट खुल गया होगा। तो मेरे को लगा किसी बंदे ने खोला, तो फिर हम कितना ढूंढते, देखो हम ढूंढते रह जाते भाई, में मिलता ही नहीं है। देखो पहले तो मैं इस घर में आता हूँ, इस घर में जोन भी आ चुका था, तो मैंने कहा जल्दी जल्दी जोन भी आ चुका है। और यहाँ पे वो कहता है कोई नहीं है भाई, ऐसे ग्लिच होता है, तो फिर मैं कहता हूँ तो भी भाई चेक कर लेते हैं, ग्लिच तो होता है लेकिन एक बार चेक करने में क्या हर्ज है। तो भाई मैं यहाँ पे देखता हूँ नीचे की साइड में कोई नहीं है, तो फिर वो पीछे जाने लगता है मेरा नंबर 4 दोबारा। मैं जाता हूँ, मैं ज़रा 3 स्टोरी चेक करके आ जाऊँगा, तू जा तब तक गाड़ी लेके आ, मैं 3 स्टोरी चेक करके आता हूँ, तब तक लूट ले, देखो लूटता है तो मैं 3 स्टोरी में जाता हूँ देखने। 3 स्टोरी में भी कोई नहीं होता, देखो मैं ऊपर चढ़ रहा हूँ, तो मेरे को लगा कैंप कर रहा होगा, एकदम से आएगा तो मार दूँगा। क्रॉस या सीढ़ी के वहीं पे लेके चल रहा था, दिखाई नहीं भाई। मैंने कहा चलो रहने दो, भी ग्लिच ही होगा, चलते हैं अपना गाड़ी गुड़ी लेके निकलते हैं यहाँ से, मतलब फालतू में क्यों पंगे लेने, कोई और आ गया तो ठोक ठाक के चला जाएगा। मैंने कहा चलो भाई रहने दो, हम लेके निकलते हैं, सीधा गाड़ी अपनी लेते हैं और निकलते हैं यहाँ से, पहली फुर्सत में निकलते हैं, पहली फुर्सत में। यहाँ पे लूट चेक करता हूँ कि कोई नहीं था यहाँ पे, तो मेरा नंबर 4 कह रहा था कि कुछ नहीं, कोई उतरा ही नहीं था, मेरे ख्याल से बहुत लूटा हुआ है, क्योंकि नीचे की लूट वैसी ही थी। मैंने कहा हो सकता भाई, चल छोड़ना, हमको क्या, यहाँ पे आसपास किसी ने कुछ किया है, फ्लश किया मेरे ख्याल कल। आ जाते हैं फिर हम यहाँ पे ड्रॉप पे, तो फिर ड्रॉप पे हमको एक बंदा दिखता है भाई, आप देखना भी हमको एक बंदा दिखेगा ड्रॉप पे, भाई वो किस तरह मारेगा, और उसका एक दिन मेरे को नहीं मिलता, मतलब भाई वो बंदा मेरे से मरने ना चाहता। पहले तो मैंने इसको गाड़ी में डैमेज दिया, फिर निकल कर डैमेज दिया, लेकिन भाई वो मरने नंबर 4 भी कह रहा, बहुत डैमेज दिया मैंने भी इसको। मतलब कौन सी वेस्ट पहन के आया था, लेवल 4 की वेस्ट स्नीप करके स्नीप पहन दी क्या। फिर हम इसकी गाड़ी फोड़ देते जल्दी से, और एक में गोलियाँ नहीं बची थी, जरा सी गोलियाँ बची थी, 31 गोलियाँ बची थी, तो फिर हम 4 पे खोलो लगा के जल्दी से इसको मारने चले जाते हैं। लेकिन भाई एकदम साइड हो जाता है जैसे ही गोली चलाता है, और नंबर 4 किल ले जाता है, मतलब भाई यार क्या बात थी यार ये। भाई हम इसको जल्दी से रोकने जाते हैं, और यहाँ पे से मेरे को 7 एमओ मिल जाएगी एक गेम के लिए।
पे जल्दी से 7 एम लेके हम हील व्हील करके यहाँ से निकलते हैं। मैं कहता हूँ जा भाई जल्दी से गाड़ी ले आ, निकलते हैं यहाँ से। पेन किलर मार लेते हैं जल्दी से, बूस्ट होना चाहिए हमारे पास ताकि हेल्पफुल रहे हमारी। और यहाँ पे जल्दी से मैं 6x को 3x देख लेता हूँ कि है या नहीं। 6x 3x ही था, तो मैं जल्दी से जाके इसकी बाइक पे बैठ जाता हूँ। और यहाँ पे हम पूरा नोवो का ब्रिज चेक करके आएंगे। भाई कोई नहीं मिल रहा, पूरा नहीं मतलब आधा, लेकिन कोई था नहीं, वो बात अलग है। भाई निकल जाते, मैं कहता हूँ जीप ले ले इससे, लेकिन नहीं भाई इसको तो बाइक ही चलानी है। इसकी वजह से ही हम मरते, नहीं तो अभी हम पता नहीं कि कहाँ तक पहुँचे होते, शायद चिकन डिनर हो जाता है इस गेम में। भाई जल्दी हम चेक करते हैं, यहाँ पे कोई था नहीं, तो फिर हम दोबारा से घुमा लेते हैं बाइक को। कह रहा है ये कि ब्रिज कैंप करते नंबर 4। मैंने कहा नहीं भाई नहीं, हम लोगों से कौन आया है, ब्रिज कैमरा अंदर ही करते, निकलते हैं जोन देख लेते हैं कहाँ का है, तो जोन में चलते हैं। देख लेते हैं जोन बन जाता है फिर थोड़ा हमसे दूर, तो फिर हम जोन में जाने लगते हैं। लेकिन इसकी लैग होती है भाई एकदम, देखना अभी ये कहता है कि यहाँ पे मेरी लैग होने लगी है, तो फिर मैं कहता हूँ चल ढूंढ ले फिर यहाँ पे बंदे अगर होंगे, मेरे ख्याल तो नहीं होंगे, तो यहाँ पे ढूंढ लेते हैं। लेकिन यहाँ पे सच में बंदे थे, इसका लैग सही है यार, ऐसा टीममेट को ही रखूँगा अपने पास। यहाँ पे सच में बंदे थे, मैं पीछे देख के चला रहा और एकदम से यहाँ पे आई एक पूरी स्क्वाड, 3 मैन स्क्वाड, और नंबर 4 व्हीकल से ही गया। मतलब भाई बहुत बढ़िया भाई। और अंदर वाले ने मार दिया, अंदर वाला नहीं होता ना तो फिर भाई जीत जाते हैं हम ये गेम।